ये 2022 का दूसरा स्टॉर्म है। 2022 का दूसरा स्टॉर्म है। स्नो स्टॉर्म है। देखें हर तरफ स्नो ही स्नो है। कल शाम 7 बजे शुरू हुई है, आज शाम 7 बजे तक रहेगी। कह रहे हैं 10 to 12 इंचेस, मीन आलमोस्ट 1 फुट। तो हर तरफ जिधर भी नज़र मारे स्नो ही स्नो है। कोई बंदा सड़क पे नहीं नज़र आ रहा है। बहुत दफ़ा एमरजेंसी लगा देते हैं कि कोई बहुत ज़रूरी काम है तो आप निकलें, नहीं तो ऐसे ना निकलें। तो ये देखो स्कॉल और बर्ड जो हैं वो अपना स्नो में खेल रहे हैं। हम इनको रोज़ फूड डालते हैं तो आज इनको इतना नज़र नहीं आ रहा है, पर स्नो के ऊपर थोड़ा बहुत ढूंढ रहे हैं। तो इनकी मौजें लगी हुई हैं, प्ले कर रहे हैं। ये देखो ये दरवाज़ा जो है बड़ी मुश्किल से मैंने खोला, हालांकि रात को हमने ये सारी स्टेयर सारा पैथवे साफ़ किया था, पर ये बहुत ज़्यादा फैलती जा रही है हर तरफ। अब शाम तक होगी, पता नहीं कितनी और होगी। तो मुझे तो कोई ख़ास अच्छी नहीं लगती है। बहरहाल ये अल्लाह ताला की नेचर है, हर हाल में खुश रहना चाहिए। गर्मियों का मौसम भी अच्छा होता है, अब सर्दियाँ आ गई हैं, इसको भी इंजॉय करना है। तो अब मैं ऑलमोस्ट 1 मिनट हो गए यहाँ पे बना रही हूँ। तो सामने सड़क है जहाँ पे कोई एक गाड़ी भी नहीं गुजरी है। हाँ जी, बाहर स्नो हो रही है, हम अंदर फायर प्लेस इंजॉय कर रहे हैं। A St. Louis teacher collapses in front of her class. बहुत ज़्यादा बात स्नो अभी भी हो रही है। और हमारी ये बिल्ली है, ये भी हीट के पास बैठती है, खुश हो रही है, इंजॉय करती है। हेलो शनोबी, उसका नाम शनोबी है। तो अभी मैं आपको दिखाती, बाहर स्नो पर डार्क हो गया। बस बैठे चाय कॉफ़ी पिए और फायर प्लेस एंजॉय करें। हेलो हेलो शनोबी, you like heat? You like heat? मैंने कहा आपको एंजॉय करा दो फायर प्लेस।